नई डिश बनाई, वो मैंने घर बनाई। बैंगन है ना, उसको गोल काटना, हाँ। फिर तेल, मोहरी और थोड़ी फोड़नी डालकर, हींग डालकर उसको बैंगन को दोनों बाजू से थोड़ा गर्म करना, ज्यादा कड़क नहीं करना। ठीक है। अब फिर उसको रखकर दही को बांध के रखना। अच्छा। दही का पानी कम कर लेना, एकदम चक्का नहीं बनाना है, थोड़ा कम करना। ठीक है। और दही में थोड़ा फोड़नी देना, ठीक है। उसमें थोड़ा तीखा मिर्ची डालना और नमक डालना, और वो फोड़नी का दही होगा और वो दही उसके ऊपर में डालना। अब देखो कितनी बढ़िया डिश बनती है।